हेलो फैमिली, आप सब कैसे? आई होप आप सब अच्छे हैं। ससुराल का 6 महीने के बाद का फर्स्ट डे रूटीन मेरा इस तरह से था कि गांव आए और ठंडी में साग मिलता है, वो बहुत अच्छा लगता है हमको। तो आज का था मेरा कि हमको साग खाना था, वो भी पालक आलू डाल के। पालक आलू बैगन एक ही में डाल के जो साग बनता है बहुत टेस्टी रहता है, जिसको हम पंचफोरन, मेथी और हरा मिर्च लहसुन का तड़का देके उसके बाद साग डाल देते, फिर नमक हल्दी डाल के उसको आराम से पकाते हैं। इस तरह का साग बना के दाल चावल के साथ खाना बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आज मेरा दिन की शुरुआत किए तो सबसे पहले अपने बेटे के ओट्स बनाए, उसके बाद ये बनाए, साग बनाए। साग को बीच बीच में चला भी रहे थे, फिर सोचे तुरंत दाल भी रख दें क्योंकि अभी बहुत आज फ्रीज की डीप क्लीनिंग करनी है, स्टोर रूम की डीप क्लीनिंग करनी है। तो इधर साग को ढक दिए और दाल भी रख दिए। फिर आ गए हम आटा गूँथने के लिए, क्योंकि रोटी साग दाल चावल ये सारा आज का था मेन्यू में कि आज हम लोग के घर यही बनेगा। तो आटा भी गूँथ लिए। ये रहा आटा जो कि ऑलरेडी गूँथ चुका। मेरी ननद यहाँ पे स्टोर रूम को खाली कर रही थी ताकि इसकी सबसे पहले डीप क्लीनिंग की, क्योंकि जिसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत होता है। तो हम लोग सोचे कि सबसे ज़्यादा पहले स्टोर रूम की डीप क्लीनिंग कर देते हैं ताकि उसमें आराम से जो भी राशन हो उसको साफ़ करके रख देंगे। और ये जितने भी डब्बे थे वो पूरा क्या कि हम लोग धूप में रख दिए ताकि आराम से जो भी है सूख जाए। फिर आ गए हम फ्रिज की डीप क्लीनिंग करने, क्योंकि फिर फ्रिज भी काफ़ी टाइम से बंद पड़ा था। तो बहुत सारे सामान ख़राब हो चुके थे, बहुत सारे सामान बचे हुए थे। तो जो ठीक थे वो ठीक है, जो नहीं था यूज़फुल तो उसको हम हटा दिए। साग सब्जी जो पापा जी अभी रिसेंट में लाए थे 2 दिन पहले, वो सब ठीक थे। तो उसको पूरा खाली कर दिए और सबको डीप क्लीनिंग करने के लिए कर रख दिए। फ्रिज को सबसे पहले रगड़ के साफ़ किए हैं। आज पूरा डीप क्लीन करेंगे फ्रिज को।